रोबोट और बतख का बच्चा। समुद्र के बीचों बीच एक सुनसान द्वीप था। तूफान के बाद किनारे पर एक अजीब डिब्बा बहकर आ गया। उस डिब्बे से एक रोबोट निकली। उसका नाम था रोज। रोज। एक दिन उसे टूटा हुआ अंडा मिला जिसमें से नन्हा बतख का बच्चा निकला। रोज ने उसकी देखभाल शुरू की। धीरे धीरे उसने जंगल से जीना सीखा, घोंसला बनाना, खाना ढूंढना और उड़ना सिखाना। वह मशीन थी, लेकिन उसके दिल में ममता और प्रकृति का सम्मान भर गया।